हेलो गाइस, पहले आप ये वीडियो देखो। जब साइकिल का माउंट ख़राब हो जाता है, ऊपर वाला रबड़ क्या होता है, कट जाता है, तो जब भी गाड़ी चलाते हैं तो रोड पे आवाज़ आती है और चोई चोई की आवाज़ आती है। इसलिए जब भी आपको इस टाइप की आवाज़ आए, अब सबसे पहले साइकिल का माउंट चेक करें। साइकिल को बाहर निकालें और खोल के देखें कि सही है कि नहीं है। ये वीडियो को आप देख के आप वीडियो देख के समझ सकते हैं कैसे इसे खोलना है और कैसे फिटिंग करना है। थैंक यू फॉर वॉचिंग।